So we define a lens as follows. A lens is a transparent refracting medium bounded by either two spherical surfaces or one surface spherical and other surface plane. तो या तो दोनों surface spherical होने चाहिए या एक spherical हो और दूसरा plane हो. A plane surface, just a second. Sorry, bachcho. So a lens is a transparent refracting medium bounded by either two spherical surfaces or one surface spherical and other surface plane. तो दो सर्फेस होगा या तो मतलब दोनों सर्फेस स्फेरिकल होगा या एक स्फेरिकल और एक प्लेन सर्फेस होगा. A plane surface can be treated as a spherical surface of infinite radius of curvature. ये हम लोग देख चुके हैं. मतलब अगर प्लेन सर्फेस है जैसे प्लेन मिरर होता है तो वहां पे रेडियस ऑफ कर्वेचर इन्फिनिटी हम लोग मानते हैं, इनफाइनाइट मानते हैं. काइंड ऑफ लेंसेस, लेंसेस आर ऑफ टू काइंड्स. सो पहला है कन्वेक्स और कन्वर्जिंग लेंस एंड सेकेंड वन इज कनकेव और डाइवर्जिंग लेंस. सो कन्वेक्स और कन्वर्जिंग लेंस, अ कन्वेक्स लेंस इज थिक इन इट्स मिडिल एंड थिन एट द पेरीफेरी. तो वो लेंस जो कि बीच में थिक हो और एंड पॉइंट्स पे थिनर हो तो उसको हम लोग कन्वेक्स लेंस कहते हैं. इन अदर वर्ड्स, अ लेंस विच बल्जेस आउट इन द मिडिल इज द कन्वेक्स लेंस. अ लाइट बीम कन्वर्जेस ऑन पासिंग थ्रू सच ए लेंस, सो इट इज ऑल्सो कॉल्ड द कन्वर्जिंग लेंस. तो जो पैरेलल बीम ऑफ लाइट रे आता है जो कन्वेक्स लेंस से पास करता है तो वो कन्वर्ज करता है और इसीलिए इसको कन्वर्जिंग लेंस भी कहते हैं. कन्वेक्स लेंस मे बी ऑफ द फॉलोइंग थ्री काइंड. फर्स्ट इज बाय कन्वेक्स और डबल कन्वेक्स और इक्वी कन्वेक्स लेंस, प्लेनो कन्वेक्स लेंस एंड कनकेवो कन्वेक्स लेंस. फिगर शोज द शेप ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ कन्वेक्स लेंसेस. सो तो ये देखो यहाँ पे तीन तरह के कन्वेक्स लेंसेस हम लोग को दिखा रखे हैं. सो जो पहला वाला है, ये तीनों लेंस में एक चीज कॉमन है कि जो इट इज थिकर इन द मिडिल एंड थिनर एट द पेरीफेरी. यहाँ पे भी दिस इज थिकर एट द मिडिल, थिनर एट द पेरीफेरी, थिकर एट द मिडिल एंड थिनर एट द पेरीफेरी. बाय कन्वेक्स लेंस मीन बोथ द सर्फेसेस आर कन्वेक्स बल्जिंग आउट. प्लेनो कन्वेक्स का मतलब एक कन्वेक्स और दूसरा प्लेन सर्फेस है. कनकेवो कन्वेक्स का मतलब ये जैसे कन्वेक्स सरफेस और ये कनकेव सरफेस, तो ये कनकेवो कन्वेक्स हो गया. ठीक है, तो इन सभी में ये चीज कॉमन है कि इट इज थिकर इन द मिडिल
एंड थिनर इन द एट द एजेस, एंड दैट्स व्हाई ये सारे कन्वेक्स लेंस के टाइप्स हैं। क्लियर है बच्चों? यस सर। A biconvex lens has both its surface convex. A plano-convex lens has one surface plane and other surface convex, while a concavo-convex lens has one surface convex and other surface concave. And that it is thicker in the middle as compared to its periphery. Now, the second one, concave or diverging lens, so a concave lens is thicker at its periphery and thin in the middle. In other words, a lens which is bent inwards in the middle is the concave lens. तो यहाँ पे उल्टा है, thicker at the periphery and thinner at the middle. Such a lens diverges the light rays incident on it, so it is also called diverging lens. Concave lens may be of following three kinds. First is biconcave or double concave or equiconcave lens. Second is plano concave lens, and then we have convexo concave lens. Now, in each of these, you know, these are all different types of concave lens. So, sab mein jo common ye hai ki all these three lenses are thinner at the middle and thicker at the periphery. Thinner at the middle and thicker at the periphery. So, yahan pe both the surfaces are concave, so biconcave. Here, one of the surfaces is concave, other is plane, so plano-concave. One of the surfaces is concave and other surface is convex, so convexo-concave is called. A biconcave lens has both its surface concave. A plano-concave lens has one of its surface plane and other surface concave, while a convexo-concave lens has one surface concave and other surface convex, such that it is thinner in the middle as compared to its periphery. Note that both the concavo-convex and convexo-concave lenses have one surface convex and the other surface concave, but they differ in their shape and action. A concavo-convex lens is thicker in the middle and has a converging action, while a convexo-concave lens, convexo-concave lens is thinner in the middle and has a diverging action on a light beam. Now, action of a lens as a set of prism. So the refraction of light through a lens can be understood in simple way by considering a lens as being part of a set of prism as shown in the figure. तो generally क्या है कि हम lens को combination of prism के तरह समझते हैं. तो a lens being made up of set of prism, तुम देखो ये जो convex lens है, ये कई सारे lenses को, कई सारे prism को जोड़ के बना है, है ना? है ना? यहाँ पे आप ये देखो कि all these prism, यहाँ पे ये prism ऊपर की तरफ है, यहाँ पे opposite direction में, और यहाँ पे जो है, यहाँ base जो है, यहाँ पे देखो उल्टा है, इसमें बेस नीचे है और ये एंगल ऊपर है, यहाँ पे एंगल नीचे की तरफ और बेस ऊपर की तरफ है. सो इसको और अगर हम लोग समझें, लेंस बीइंग मेड अप ऑफ रेक्टेंगुलर स्लैब एट द सेंटर एंड वन प्रिज्म ऑन आइदर साइड. सेट ऑफ प्रिज्म की तरह समझेंगे तो ऐसे समझेंगे, वन प्रिज्म ऑन आइदर साइड और बीच में रेक्टेंगुलर ब्लॉक, उसको उस तरह से समझेंगे तो इस तरीके से दिखेगा. A convex lens in its upper part has a prism with its base downward, and in its lower part has a prism with its base upward as shown in the figure. On the other hand, a concave lens in its upper part has a prism with its base upward, and on its lower part has a prism with a base downward. Therefore, a convex lens has a converging action. Converging action इसीलिए basically हम लोग को पता है कि बेस के पैरेलल जो लाइट रे आता है वो कन्वर्ज बेस के तरफ होता है, मतलब जो यहाँ डेविएशन है वो बेस के तरफ होता है प्रिज्म में. यहाँ पे भी जो लाइट रे आएगा उसका डेविएशन जो है बेस के तरफ होगा, और जो रेक्टेंगुलर प्रिज्म के साथ जो रेक्टेंगुलर ग्लास सरफेस में जाएगा वो स्ट्रेट अवे पास कर जाएगा. तो ये तीनों लाइट रे यहाँ पे मीट कर रहा है, तो बेसिकली ये कन्वर्जिंग लेंस की तरह काम कर रहा है. Now, there a convex lens has a converging action on the incident rays. Therefore,
A concave lens has a diverging action on the incident light rays. So if you see here in the other one, तो यहाँ पे जो light ray parallel आ रहा है, because ये prism इस तरह से है जिसका कि base is on the top, so base के तरफ light ray bend करता है, तो इसीलिए ये diverge कर रहा है. उसी तरह यहाँ पे जो prism है नीचे नीचे में इस तरीके से है, ये जो parallel light ray आएगा ये diverge मतलब basically will bend towards the base and then hence यहाँ पे अगर देखेंगे यहाँ इस लेंस में ये डाइवर्जिंग एक्शन हो जाता है. तो कंकेव लेंस में डाइवर्जिंग एक्शन होता है क्योंकि प्रिज्म जो है दोनों एंड पे जो प्रिज्म है दैट हैज बेस ऑन द टॉप एंड यू नो द वर्टेक्स एट द बॉटम. नाउ टेक्निकल टर्म्स रिलेटेड टू अ लेंस. तो कई सारे टर्म्स है. पहला सेंटर ऑफ कर्वेचर. लेंस हैज टू सर्फेसेस. ईच सर्फेस ऑफ द लेंस इज अ पार्ट ऑफ ए स्फीयर. द सेंटर ऑफ द स्फीयर हुज पार्ट इज द लेंस सर्फेस इज कॉल्ड द सेंटर ऑफ कर्वेचर ऑफ दैट सर्फेस ऑफ लेंस. सिंस अ लेंस हैज टू स्फेरिकल सर्फेसेस सो देर आर टू सेंटर्स ऑफ कर्वेचर ऑफ ए लेंस. इन फिगर C1 एंड C2 आर रेस्पेक्टिवली द सेंटर ऑफ कर्वेचर ऑफ टू सर्फेसेस 1 एंड 2 ऑफ द लेंस. तो यहाँ पे ये जो दो स्फीयर का पार्ट है ये लेंस, तो दोनों स्फीयर का जो सेंटर होगा वो उनका सेंटर ऑफ कर्वेचर होगा. रेडियस ऑफ कर्वेचर. सो रेडियस ऑफ द स्फीयर हुज पार्ट इज द लेंस सरफेस इज कॉल्ड रेडियस ऑफ कर्वेचर ऑफ दैट सरफेस ऑफ द लेंस. ठीक है. तो जिस लेंस जो लेंस इसका पार्ट है इस स्फीयर का, उसका जो सेंटर होता है वो सेंटर ऑफ कर्वेचर हो गया और उस स्फीयर का जो रेडियस है वो रेडियस ऑफ कर्वेचर. सो द रेडियस ऑफ स्फीयर हुज पार्ट इज द लेंस सरफेस इज कॉल्ड द रेडियस ऑफ कर्वेचर ऑफ दैट सरफेस ऑफ द लेंस. इन फिगर ए PC1 एंड PC2 आर द रेडियाई ऑफ कर्वेचर ऑफ द टू सर्फेसेज 1 and 2 ऑफ द कन्वेक्स लेंस. फॉर एन इक्वी कन्वेक्स और इक्वी कनकेव लेंस the radii of curvature of both the surfaces are equal. For an, now a principal axis, it is the line joining the center of curvature of the two surfaces of the lens. The line C1, C2 is the principal axis. Optical center, it is the point on the principal axis of the lens such that a ray of light passing through this point emerges parallel to its direction of incidence. It is marked by the letter O. The optical center is thus the center of the lens. Generally, the lens is thin, so lateral shift is small enough and it can be ignored. Therefore, a ray of light directed towards the center of a thin lens can be considered to pass through the lens undeviated and undisplaced as shown in the figure. So, hum log basically, actual case mein, there will be some amount of lateral displacement, but because this lens is considered to be very thin, so we assume that there is no lateral displacement and it moves straight without any deviation. Now, optical center of a, so optical center of a thin lens is the point on the principal axis of the lens such that a ray of light directed towards it passes undeviated through it. Now, principal foci, a light ray can enter a lens from either side. Therefore, a lens has two principal foci, one on either side of the lens. These are known as the first focal point or first focus F1, the second focal point or second focus F2. So, दो फोकस पॉइंट होता है जिधर से लाइट रे आ रहा है उससे डिपेंड करता है जो इंसिडेंट लाइट रे किधर से है. सो फॉर अ कन्वेक्स लेंस द फर्स्ट फोकल पॉइंट इज अ पॉइंट F1 ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस ऑफ द लेंस सच दैट द रे ऑफ लाइट कमिंग फ्रॉम इट आफ्टर रिफ्रैक्शन थ्रू द लेंस बिकम्स पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस. तो दो फोकस प्रिंसिपल फोकस होता है, एक जो लाइट रे जिससे आने पे लेंस से पास करने पे ये पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सेस हो जाएगा. ठीक है. और दूसरा फोकल पॉइंट वो पॉइंट है जिधर ये जा रहा है
अब बिकॉज जब ये पास करेगा, ठीक है, इससे लेंस से, तो फिर से ये प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जा रहे हैं। तो कन्वेक्स लेंस के लिए है ना, द प्रिंसिपल फोकस, सॉरी द फर्स्ट फोकल पॉइंट इज ऑन द लेफ्ट साइड, एंड फॉर अ कनकेव लेंस फर्स्ट फोकल पॉइंट इज अ पॉइंट एफ वन ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस ऑफ द लेंस सच सच दैट। The incident ray of light appearing to meet at it after refraction from the lens become parallel to the principal axis of the lens. Now, second focal point. सो फॉर अ कन्वेक्स लेंस द सेकेंड फोकल पॉइंट को हम लोग प्रिंसिपल फोकल पॉइंट भी कहते हैं। जस्ट अ सेकंड, हेलो, तो जो सेकेंड फोकल पॉइंट है फॉर अ कन्वेक्स लेंस द सेकेंड फोकल पॉइंट इज अ पॉइंट एफ टू ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस ऑफ द लेंस सच दैट द रेज ऑफ लाइट इंसिडेंट पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्रैक्शन फ्रॉम द लेंस पास थ्रू इट। तो जो पैरेलल लाइट रे प्रिंसिपल एक्सिस से आता हुआ वो जिस पॉइंट से मीट करेगा उसको सेकेंड फोकल पॉइंट कहते हैं। फॉर अ कनकेव लेंस सेकेंड फोकल पॉइंट इज अ पॉइंट एफ टू ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस ऑफ द लेंस सच अ रे ऑफ लाइट इंसिडेंट पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्रैक्शन अपीयर टू बी डाइवर्जिंग फ्रॉम दिस पॉइंट। इट अपीयर्स टू बी डाइवर्जिंग, एक्चुअली तो मीट करेगा नहीं बट इट अपीयर्स टू बी डाइवर्जिंग फ्रॉम दिस पॉइंट। सो ये हमारा जो प्रिंसिपल फोकस है या सेकेंड फोकल पॉइंट है एफ टू, ये राइट साइड में होगा कन्वेक्स लेंस पे और लेफ्ट साइड में होगा कनकेव लेंस पे। जो सेकेंड फोकल पॉइंट है इसको प्रिंसिपल फोकस भी हम लोग कहते हैं। अच्छा, यहां से शुरू करना था, मैंने दोबारा उस चीज को पढ़ा दिया। सो फोकल प्लेन, अ प्लेन नॉर्मल टू द प्रिंसिपल एक्सिस पासिंग थ्रू द फोकस इज कॉल्ड द फोकल प्लेन। अ लेंस हैज टू फोकल प्लेन्स, फर्स्ट फोकल प्लेन एंड द सेकेंड फोकल प्लेन। तो फर्स्ट फोकल प्लेन वो पॉइंट हो गया जहां पर से बेसिकली जो फर्स्ट फोकल पॉइंट है उससे पास करता हुआ और प्रिंसिपल एक्सिस के परपेंडिकुलर जो प्लेन होगा उसको फर्स्ट फोकल प्लेन कहते हैं। सो प्लेन पासिंग थ्रू अ फर्स्ट फोकल पॉइंट एंड नॉर्मल टू द प्रिंसिपल एक्सिस ऑफ द लेंस इज कॉल्ड सेकेंड फोकल प्लेन, इज कॉल्ड द फर्स्ट फोकल प्लेन। एंड सेकेंड फोकल प्लेन है अ प्लेन पासिंग थ्रू द सेकेंड फोकल पॉइंट एंड नॉर्मल टू द प्रिंसिपल एक्सिस ऑफ द लेंस इज कॉल्ड सेकेंड फोकल प्लेन। फोकल लेंथ, द डिस्टेंस ऑफ द फोकस फ्रॉम द ऑप्टिकल सेंटर ऑफ द लेंस इज कॉल्ड इट्स फोकल लेंथ। अ लेंस हैज टू फोकल लेंथ, फर्स्ट फोकल लेंथ एंड सेकेंड फोकल लेंथ। तो फर्स्ट फोकल लेंथ क्या है, द डिस्टेंस फ्रॉम द ऑप्टिकल सेंटर ओ ऑफ द लेंस to the first focal point F1 is called the first focal length F1 of the lens. In figure, it is shown as OF1 that is equal to small f1 से represent करते हैं। Second focal length क्या है, the distance from the optical center O of the lens to the second focal point F2 is called the second focal length of the lens. Now in figure it is shown as OF2 which is equal to F2. Note that if the medium on both the sides of the lens is same,
its first and second focal lengths are equal, that is small f1 is equal to small f2 numerically. Usually when we say focus, we mean the second focal point. So second focal point ko principal focal point hum log kehte hain. Hence focal length of the lens implies the second focal length of the lens. A convex lens has real focus because the parallel rays incident on a convex lens after refraction from the lens actually pass through this point. While in the concave lens, the focus is virtual because the parallel rays incident on a concave lens after refraction do not actually pass through this point, but they appear to diverge from this point. The second focal length of the lens appears on the following, depends on the following two factors. So first is, first is the refractive index of the material of the lens relative to its surrounding medium. So if a lens is placed in water instead of air, its length decreases. Okay, focal length decreases basically. Second, at the radii of curvature of the two surfaces of lens, a thick lens has less focal length than a thin lens of same material. Now, part of the lens is covered. If the part of a lens is covered, so its focal length remains unchanged. So, agar hum ek part of the lens ko cover kar dein, to uska focal length unchanged rahega. So if a part of the lens is covered, its focal length remains unchanged. Only the amount of light entering the lens decreases, due to which the intensity of image decreases. But the position, size, and nature of image formed by it do not change. Now, difference between a convex and a concave lens. So, convex lens, dekhenge, it is thick in the middle and thin at its periphery. Concave lens is thin in the middle and thick at its periphery. Convex lens converges the incident rays towards the principal axis, and concave lens diverges the incident rays away from the principal axis. Convex lens may have real focus or concave lens may it has the virtual focus. Now, second part is formation of image by a lens. Formation or construction rays for ray principle or rays for ray diagram or construction rays for ray diagram, formation of image by a lens. Generally, we use the following three principal rays for the construction of the ray diagram. So, kya kya ray hai? Pehla ray, a ray of light incident at the optical center O of the lens passes undeviated through the lens as shown. So, jo bhi light ray ऑप्टिकल सेंटर से पास करेगा बिना डिविएट स्ट्रेट चला जाएगा, वेदर इट इज अ कन्वेक्स लेंस और कंकेव लेंस, दोनों केस में ये वैलिड है। दूसरा, अ रे ऑफ लाइट इंसिडेंट पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस ऑफ द लेंस आफ्टर रिफ्रैक्शन थ्रू द सेकेंड फोकस, आफ्टर रिफ्रैक्शन पासेस थ्रू द सेकेंड फोकस F2 in a convex lens or appears to come from the second focus F2 in a concave lens as shown in the figure. Now, a ray of light passing through the first focus. So, a ray of light passing through the first focus F1 of a convex lens or directed towards the first focus F1 in a concave lens emerges parallel to the principal axis after refraction, as shown in the figure A and B respectively. We choose only two convenient rays out of the above mentioned three rays
out of the above mentioned three rays from that point on the object, the point where the rays meet or appear to meet after refraction from the lens is the image of that point of the object. The image is obtained in a similar manner for each point of the object, and all these image points together then form the full image of the object. तो जितने भी पॉइंट्स हैं, अभी हम लोग पॉइंट साइज ऑब्जेक्ट के लिए इमेज देख रहे हैं एक पॉइंट साइज, बट अगर ये एक्सटेंडेड इमेज है तो हर पॉइंट जो ऑब्जेक्ट का है दैट विल एक्ट एज अ सेपरेट यू नो पॉइंट, सेपरेट ऑब्जेक्ट, पॉइंट साइज ऑब्जेक्ट, और उनके जो इमेजेस पॉइंट साइज बनेंगे उन सभी को अगर हम ज्वाइन कर देते हैं तो हमारा कंप्लीट इमेज हमें मिल जाएगा. नाउ द पॉइंट वेयर द रेज meet after refraction from the lens is the image of that point of the object. The image is obtained in a similar manner for each point of the object, and all these images points together then form the full image of the object. Now, kind of images, the images are of two kind, real image and virtual image. Real image हमें पता है जब actual light ray के converge करने से जो point मिलता है वो हमें real image, that is known as real image. So if the rays from a point of object after refraction through the lens actually meet at a point, the image is real. So if a screen is placed at this point, the image is obtained on it, that is a real image can be obtained on a screen. It is inverted with respect to the object. Now, second is virtual image. So if the rays from a point of the object after refraction through the lens do not actually meet at a point, but appear to diverge from that point, the image is virtual. A screen placed at this point will not show any image on it. That is, a virtual image cannot be obtained on a screen. Now, distinction between a real and virtual image. So, these are the point of differences. Pehla, real image kya hai? Real image is formed due to actual intersection of the rays refracted by the lens. Virtual image is formed when the rays refracted by the lens appear to meet if they are produced backwards. Now, a real image can be obtained on a screen, virtual image cannot be obtained on a screen. A real image is inverted with respect to the object. So real image is inverted with respect to the object. A virtual image is erect with respect to the object. So virtual image hamesha erect hota hai, real image jo hai inverted hota hai. Now example, the image of a distant object found by a convex lens. So the image of a distant object formed by a convex lens is real image, and a virtual image is erect with respect to object. An example is the image of an object formed by a concave lens. Concave lens mein to har point pe jo ja kahin pe bhi rahega to virtual image hi milega. Now, characteristics and location of images for a convex lens. So now we shall consider the ray diagram. So teen ray diagram jo hum log consider kar rahe the, jo parallel tha principal axis ke, wo focus se pass kar raha tha, aur jo optical center se pass kar raha tha wo straight chala ja raha tha, aur teesra hum logon ne kiya ki jo focus se pass kar raha hai wo refraction ke baad parallel ho ja raha hai. अब उन इन सब को ये जो रेज को ध्यान में रखते हुए हम लोग बेसिकली सारे इसके जो रे डायग्राम्स हैं उसको करेंगे. सो पहला केस व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट, सो नाउ वी शैल कंसीडर अ रे डायग्राम फॉर द फॉर्मेशन ऑफ इमेजेस बाय द कन्वेक्स लेंस फॉर डिफरेंट पोजीशंस ऑफ द ऑब्जेक्ट. लेट यू डिनोट द डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट फ्रॉम द लेंस. So when the object is at infinity, that is u is equal to infinity,
सो उस केस में क्या है, ऑब्जेक्ट जब इन्फिनिटी पे होगा तो लाइट रे जो इंसिडेंट हो रहा है वो सारे लाइट रे पैरेलल इंसिडेंट होंगे प्रिंसिपल एक्सिस के. सो इन फिगर द रेज कमिंग फ्रॉम एन ऑब्जेक्ट एट इन्फिनिटी आर पैरेलल टू ईच अदर एंड दे आर इंसिडेंट ऑन द कन्वेक्स लेंस पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस ऑफ द लेंस विच आफ्टर रिफ्रैक्शन पास थ्रू द सेकेंड फोकस एफ टू ऑफ द लेंस. दस अ रियल इन्वर्टेड एंड डिमिनिस्ड almost to a point image is formed at the second focus on the other side of the lens. Now, if the object AB is at a far distance, so if the object AB is at a far distance, that is U is very, very large as compared to f, the light rays reaching the lens from a point of object will be parallel to each other but will be incident obliquely on the lens. Yahan pe dekho principal axis ke parallel tha, yahan pe bhi parallel rays hain incident rays but principal axis ke parallel nahi hai, kuch angle bana raha hai. In figure the object ob is not shown. Ab yahan pe jo image banega na, ye dekho jo light ray. See, try and understand. So यहाँ पे जो light ray आ रही है, जो optical center से pass करने वाली light है, वो straight चली जाएगी, और जो light ray focus से pass कर रहा है, वो refract करके parallel हो जाएगा. तो ये दोनों जहां meet करेगा वहां पे image बनाएंगे, तो वो देखेंगे कि focus पे ही image है, ठीक है. तो जो infinity पे जैसे था focus पे image बन रहा था, यहाँ पे भी focus पे बनेगा बट पॉइंट साइज इमेज नहीं बनता है ना, उसका कुछ लेंथ है. नाउ कैरेक्टरिस्टिक्स एंड लोकेशन ऑफ द इमेज फॉर्म. सो इमेज कैरेक्टरिस्टिक्स एंड लोकेशन ऑफ द इमेज फॉर्म. द इमेज इज एट द फोकस और इन द फोकल प्लेन ऑन द अदर साइड ऑफ द लेंस. इट इज रियल इन्वर्टेड एंड हाईली डिमिनिश्ड. ठीक है, तो जो कैरेक्टरिस्टिक्स एंड लोकेशन ऑफ द इमेज फॉर्म, जो इमेज बन रहा है दैट इज एट द फोकस, इट इज रियल एंड इन्वर्टेड एंड हाईली डिमिनिश्ड, बहुत छोटा बनेगा एज कम्पेयर टू द ऑब्जेक्ट. एप्लीकेशन इसका कहाँ यूज होता है? इन दिस मैनर अ कन्वेक्स लेंस इज यूज आइदर एज अ बर्निंग ग्लास, दैट इज अ फिगर, ठीक है, और अ कैमरा लेंस. तो दो जगह यूज होता है, एक बर्निंग ग्लास के फॉर्म में और एक कैमरा लेंस के फॉर्म में यूज होता है. To use the convex lens as a burning glass, the rays of light from sun are brought to the focus on a piece of paper kept in the second focal plane of the lens. Due to sufficient heat of sun rays, the paper burns. तो ये हम लोग experiment भी करते रहते हैं, जहाँ पे कि एक magnifying glass लेके हम लोग sun के सामने रखते हैं, और एक जो sun है बिल्कुल एक dot जैसा हम लोग को दिखता है हमारे paper पे, जिस भी paper पे हम लोग बना रहे हैं. किए हो ना तुम लोग, एक्सपेरिमेंट किए ही होगे अपने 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 कैपेसिटी में. तो इसमें क्या है कि फिर वो तुरंत थोड़ी देर में वो जो पेपर है वो बर्न कर जाता है. नाउ इन अ कैमरा द ऑब्जेक्ट लाइज वेरी फार फ्रॉम द लेंस एंड द इमेज इज फॉर्म्ड एट द कैमरा फिल्म व्हिच इज प्लेस्ड एट द सेकेंड फोकस और lies in the second focal plane of the lens. तो ये दो applications हैं basically. Now second case when the object is beyond 2f1. ठीक है, तो जब object infinity पे था तो parallel light ray आ रहा था. ठीक है, अब ये object infinity पे तो नहीं, pass है उसके, but it is beyond 2f1. 2f1 के भी beyond है, तो it is at a distance larger than 2f. राइट, तो उस केस में जो पैरेलल लाइट रे आ रही है प्रिंसिपल एक्सिस के, वो फोकस से पास करेगा और जो ऑप्टिकल सेंटर से पास कर रहा है स्ट्रेट चला जाएगा. तो जो इमेज फॉर्म होगा दैट विल बी बिटवीन एफ एंड 2f, f2 एंड 2f2, रियल एंड इन्वर्टेड, और ये जो है डिमिनिश्ड होगा. वहां पे हाईली डिमिनिश्ड था इसके पिछले केस में, यहाँ पे डिमिनिश्ड है. सो इमेज इज बिटवीन f2 एंड 2f2 ऑन द अदर साइड ऑफ द लेंस, रियल इन्वर्टेड एंड डिमिनिश्ड. इसका एप्लीकेशन
So the application is that a convex lens is सर this. हाँ जी बेटा, सर ये क्वेश्चन केस टू में जो ए बी ऑब्जेक्ट है, अगर हम उससे एक लाइट रे बनाएं जो F1 से पास होगी और फिर प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाए, तो सेम जगह ऑब्जेक्ट बनेगा, इमेज बनेगी। हाँ, सेम जगह. ये देखो, ये यहाँ पर से लाइट रे आया और ये यहाँ के बाद पैरेलल हो गया, यही भी बनेगा. तो मतलब हम कोई भी तरीके से कर सकते हैं। कोई भी तरीके से कर सकते हैं, कोई भी ओके दो सर, रे को लेके हम लोग कर सकते हैं. ठीक है, कोई भी दो रे को लेके हम लोग कर सकते हैं. तो हम लोग यहाँ पे जो अभी रेज ले रहे हैं, हम लोग ये वाला रे पैरेलल रे और ये ले रहे हैं. तुम ये वाले को भी ले सकते हो या इसको और इसको भी ले सकते हो, इमेज एक ही जगह पे मिलेगा. नाउ एप्लीकेशन इसका है, कन्वेक्स लेंस इज यूज इन दिस मैनर एज अ कैमरा लेंस व्हेन द ऑब्जेक्ट नॉट वेरी फार इज टू बी फोटोग्राफ्ड. नाउ थर्ड केस, व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट 2F1. ठीक है, तो जब 2F1 पे ऑब्जेक्ट होगा तो इमेज भी 2F1 पे ही बनेगा. तो ये देखो, 2F1 पे ऑब्जेक्ट है, जो पैरेलल लाइट रे आ रहा है वो फोकस से पास कर गया, और जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास कर रहा है वो स्ट्रेट अवे चला गया. तो इससे, सॉरी, ऑप्टिकल सेंटर से जो पास कर रहा है स्ट्रेट अवे चला गया. तो ये यहाँ पे जो इमेज बनेगा दैट विल ऑल्सो बी एट 2F2 ओनली. तो 2F1 पे ऑब्जेक्ट है, इमेज 2F2 पे है, और ये जो ऑब्जेक्ट यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे बेसिकली जो इमेज बन रहा है वो रियल इमेज बन रहा है, तो इन्वर्टेड होगा, रियल एंड इन्वर्टेड एंड सेम साइज एज द ऑब्जेक्ट. इसका और इसका साइज सेम है. ठीक है, सो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इमेज फॉर्म्ड इज, इट इज इमेज इज फॉर्म्ड एट 2F2, इट इज रियल इन्वर्टेड एंड सेम साइज एज द ऑब्जेक्ट. एप्लीकेशन इन दिस मैनर, कन्वेक्स लेंस इज यूज इन टेरेस्ट्रियल टेलीस्कोप फॉर इरेक्टिंग द इन्वर्टेड इमेज फॉर्म्ड बाय द ऑब्जेक्टिव लेंस. नाउ फोर्थ केस इज व्हेन द ऑब्जेक्ट इज बिटवीन F1 एंड 2F1. सो व्हेन द ऑब्जेक्ट इज बिटवीन F1 एंड 2F1, तो अब जो इमेज बनेगा दैट विल बी बियॉन्ड 2F1, जस्ट उसका ऑपोजिट. ठीक है, जब ऑब्जेक्ट बियॉन्ड 2F1 था तो इमेज F1 और 2F1 के बीच में था. यहाँ पे ऑब्जेक्ट जब F1 और 2F1 के बीच में, पैरेलल लाइट रे इधर आए, और लेट से यहाँ पे भी वो वाला रे हम देख सकते हैं, इधर से ये पैरेलल हो गया. ठीक है, सो इमेज विल बी फाउंड बियॉन्ड 2F2, राइट, एंड इट इज रियल इन्वर्टेड. बट यहाँ पे जो इमेज फॉर्म होगा वो मैग्निफाइड होगा. सो कैरेक्टरिस्टिक इज रियल इन्वर्टेड एंड मैग्निफाइड बियॉन्ड 2F1. सर, हाँ जी बेटा, अगर हमने 2F1 की जगह सी लिख दिया सेंटर ऑफ कर्वेचर के लिए, क्या वो गलत होगा? देखो तुम्हारे बुक में ही सी लिखा हुआ है, ऐसे लेंस के केस में सी कभी नहीं होता है. सेंटर ऑफ कर्वेचर जैसी कोई चीज नहीं होती, हमेशा F1 और 2F1 चीज होती. यस सर, तो उसको गलत माना जा सकता है अगर कोई फिनिकी टीचर होगा तो. तो इससे बेटर है कि 2F1 और 2F2 ही लिखो. ठीक है ना, सो कैरेक्टरिस्टिक्स एंड, अच्छा, एप्लीकेशन इन दिस मैनर, कन्वेक्स लेंस इज यूज्ड इन सिनेमा एंड स्लाइड प्रोजेक्टर्स. हियर द मैग्निफाइड इमेज इज ऑब्टेन ऑन द स्क्रीन प्लेस्ड एट अ लार्ज डिस्टेंस ऑन द अदर साइड ऑफ द लेंस. केयर इज टेकन टू पुट द स्लाइड और फिल्म दैट इज इल्यूमिनेटेड ऑब्जेक्ट इन फ्रंट ऑफ द लेंस जस्ट बियॉन्ड इट्स फोकस इन इन्वर्टेड पोजिशन सो एज टू ऑब्टेन एन इरेक्ट एंड मैग्निफाइड इमेज एट द स्क्रीन. देखो यहाँ पे इरेक्ट ऑब्जेक्ट का इन्वर्टेड इमेज है. जनरली ये हम लोग यूज कहाँ करते हैं, कोई भी चीज को प्रोजेक्ट करने के लिए, मतलब सिनेमा हॉल्स में, या फिर कोई भी चीज को अगर हम लोग को प्रोजेक्टर स्क्रीन पे देखना है तो वहां पे जो हम लोग नेगेटिव लगाते हैं ना, उस नेगेटिव को उल्टा करके लगाते हैं,
पता नहीं तुम लोग कभी देखे हो कि नहीं, जो मूवी हॉल होता है उस मूवी हॉल में ये एक मतलब पीछे से प्रोजेक्टर से लाइट आ रही होती है, राइट? यहाँ पे एक छोटा सा डब्बा जैसा दिखता है, उसमें से पूरी लाइट आ रही होती है और यहाँ पे मूवी चल रहा होता है, राइट? तो यहाँ पे जो अंदर तुम देखोगे एक ऐसे गोल सा एक रील जैसा चीज होता है, ये बेसिकली रोटेट करता रहता है। अब तो सब ऑटोमेटिक हो गया है, डिजिटल हो गया है, बट पुराने जमाने में ये रोल्स हुआ करते थे रील्स के, और एक मूवी के ना तीन चार ऐसे रोल हुआ करते थे, और उसमें इस तरह से मतलब बेसिकली इस तरह से एक रोल चलता रहता था, एक मशीन होता था जिसमें कि ये रोल चलता रहता था, और यहाँ पर से यहाँ पे एक बेसिकली इस तरह से एक लाइट आता था, और ये लाइट क्या है कि इस पे पड़ रहा है जो रोल्स जो रील जो नेगेटिव वो जो रील है वो नीचे जाता था, और इससे और यहाँ पे ये प्रोजेक्ट होके प्रोजेक्टर पे मूवी दिखता था। अब उसमें क्या है कि कभी कभी तो पुराने जमाने में इसको हाथ से गोल गोल कोई घुमाता था, बाद में फिर ये मैकेनाइज हो गया, मशीन पे गोल गोल घूमता था, और यहाँ पे कभी कभी ये कभी तेजी से घूमने लगता था, कभी धीरे धीरे। तो मतलब मूवी हॉल में मतलब बहुत कार्टूनपंती होती थी, मतलब पीछे लोग चिल्ला रहे होते थे कि अबे क्या कर रहा है, धीरे चला, ये चला, तो ये सारी चीजें होते रहती थी। और इसमें ये जो नेगेटिव में देखोगे ना तो सारे उल्टे देखेंगे, मतलब जो हीरो हीरोइन ऐसे उल्टे देखेंगे, ऐसे बिल्कुल इन्वर्टेड इमेज होते थे, और वो जो है फिर वापस रियल एंड इन्वर्टेड करके यहाँ पे वो फिर ये उल्टा सीधा दिखने लगता था, ठीक है? तो अगर रोल को देखोगे मतलब ऐसे कहीं पे भी लाइट के सामने रख के, तो इसमें ऑब्जेक्ट ऐसे उल्टे देखते हैं। सो दैट्स व्हाट इज रिटन, द एप्लीकेशन हियर इज प्रोजेक्टर्स पे जनरली मूवी देखने समय हम लोग ये जो लेंस यूज करते हैं वहां पे, और ये इंश्योर करते हैं कि ये जो ऑब्जेक्ट है इसको ऑब्जेक्ट मानेंगे, जो रील है इसको ऑब्जेक्ट मानेंगे, ये इसके इस यहाँ पे अगर लेंस लगा हुआ है तो उस लेंस के F1 और 2F1 के बीच में ये रील पास कर रहा है, जिससे कि यहाँ पे मैग्नीफाइड इमेज हम लोग को मिलता है। नाउ फिफ्थ केस इज व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट F1, ऑब्जेक्ट F1 होगा तो इमेज जो है इंफिनिटी पे बनेगा, ठीक है? सो व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट F1 द इमेज इज फॉर्म्ड एट इंफिनिटी, तो ये जो जो पैरेलल लाइट रे आ रहा है वो फोकस से पास कर रहा है, जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से जा रहा है, सॉरी जो ऑप्टिकल सेंटर से जा रहा है, स्ट्रेट जा रहा है, इन्फिनिटी पे जाके मीट करेगा, तो यहाँ पे जो इमेज बनेगा वो रियल एंड इन्वर्टेड ही होगा, बहुत नीचे कहीं जाके बन रहा होगा, हाईली मैग्निफाइड होगा, तो जो इमेज फॉर्म होगा दैट इज रियल इन्वर्टेड एंड हाईली मैग्निफाइड। एप्लीकेशन इसका इन दिस मैनर, अ कन्वेक्स लेंस इज यूज्ड इन द कॉलीमेटर ऑफ ए स्पेक्ट्रोमीटर टू ऑब्टेन अ पैरेलल बीम ऑफ लाइट बाय प्लेसिंग द सोर्स ऑफ लाइट एट द फोकस ऑफ द कन्वेक्स लेंस। नाउ सिक्स्थ केस इज, ठीक है, सिक्स्थ केस इज व्हेन द ऑब्जेक्ट इज बिटवीन द लेंस एंड फोकस, दैट इज बिटवीन ओ एंड F1 और U इज लेस देन F, सो कैरेक्टरिस्टिक्स एंड लोकेशन ऑफ द ऑब्जेक्ट फॉर्म द इमेज। तो देखो ऑब्जेक्ट जो है ऑप्टिकल सेंटर ऑफ फोकस के बीच में है, यहाँ पे जो पैरेलल लाइट रेज आ रही हैं वो फोकस से पास कर गया और जो ऑप्टिकल सेंटर से स्ट्रेट चला गया, ये इधर डाइवर्ज कर रहा है, कभी भी नहीं मीट करेगा इसको, ये आदमी जो ऑब्जर्वर है उसको क्या दिखेगा, ये लाइट रे इस पॉइंट से आ रहा है, ए पॉइंट यहाँ पे उसका इमेज कहाँ बनेगा, ए डैश यहाँ पे बनेगा, बिकॉज एक्चुअल लाइट रेज से नहीं बनता है, पीछे एक्सटेंड करने से बनता है, तो ये जो जो इमेज है ये वर्चुअल इमेज बनेगा, ठीक है? सो एप्लीकेशन इसका इन दिस मैनर, अ कन्वेक्स लेंस इज यूज्ड एज अ रीडिंग लेंस, दैट इज अ मैग्नीफाइंग ग्लास और सिंपल माइक्रोस्कोप टू फॉर्म अ मैग्नीफाइड वर्चुअल इमेज ऑफ अ टाइनी ऑब्जेक्ट सच एज अ स्मॉल लेटर ऑफ अ बुक और स्मॉल पार्ट ऑफ अ वॉच एक्सेट्रा। नाउ इन्फेरेंस इसका, फ्रॉम अबव वी नोटिस दैट बोथ द रियल एज वेल एज वर्चुअल इमेजेस कैन बी फॉर्म्ड बाय अ कन्वेक्स लेंस डिपेंडिंग अपॉन द
पोजिशन ऑफ द ऑब्जेक्ट रिलेटेड टू द लेंस. तो ये हमारा सारा एक जगह समराइज करके लिखा हुआ है, वही जो केसेस हम लोग कर रहे थे. ठीक है. नाउ ये जो कैरेक्टरिस्टिक्स एंड लोकेशन ऑफ इमेजेस फॉर कनकेव लेंस, यहाँ से हम लोग नेक्स्ट क्लास में करेंगे. और मुझे याद दिला देना तुम लोग कि सर आपने रेड से मार्क किया हुआ है. ठीक है, तो दोबारा नहीं पढ़ना पड़ेगा उसको. यस सर.